पांड्या जिनका आज इतना बड़ा नाम है और अपने महंगे शौक के लिए हमेशा ये चर्चे में रहते हैं। पर क्या आपको पता है जब ये महज 10-15 साल के थे तब ये 5 रुपए की मैगी खाकर पूरा पूरा दिन क्रिकेट खेलते थे। यह क्रिकेट खेलने के लिए दूसरे गांव में जाते थे जहां जीतने पर इनकी टीम को महज 400 से 500 रुपए मिलते थे और आज वही हार्दिक पांड्या 5 करोड़ की केवल घड़ी पहनते हैं। फैक्ट नंबर 2, मलेशिया में पीले कपड़े पहनने पर 2015 में बैन लगाया गया था। इसकी वजह थी कि प्रधानमंत्री के खिलाफ आवाज उठाने वाले समूह ने पीले रंग का कपड़ा पहना हुआ था। फैक्ट नंबर 3, मींद्रक एक ऐसा पौधा है जिसे उखाड़ने पर उसमें से बच्चे के जैसे रोने की आवाजें आती है और साथ ही साथ उसकी शक्ल भी इंसान से मेल खाती है। यह पौधा अफ्रीका में मिलता है। दोस्तों फैक्ट अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलना।